तू किधर था? तेरे से अनबॉक्सिंग कराने वाला था। चला सो भाई होगा तेरे को तीसरा वाला कटाएगा तेरे से। तीसरा वाला ठीक है। मेरे को भेजेगा ना बाद में। व्हाट्सएप नंबर टिप लो मेरा। उसके नहीं रिलैक्स आराम से भाई आराम से। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ इधर देखो इराक में इधर उसके आईफोन 12 प्रो कैमरा 50 छो टाइप सी केबल ओके वो नहीं है। हाँ ये पिन है इधर पिन है इसको खोलो कवर है ईयरफोन किधर से आया ईयरफोन नहीं है अभी ब्लूटूथ का जमाना है यार ये अभी ईयरफोन का जमाना है हाँ पीने का वो गिलास भी है पैसा तो नहीं लगेगा ना नहीं पैसा नहीं ईयरफोन ही नहीं है यार क्या है ना ईयरफोन नहीं है ईयरफोन रेंज में हां दो ही ना कि खोलो इसको खोलो माशाल्लाह माशाल्लाह भाई का नाम क्या है प्रेम प्रेम लव चलो अब ओपन करो डालो ईयरफोन चाहिए था यार ईयरफोन नहीं है तेरा यार एक दे गया नहीं सस्ता नो नहीं ये इसमें स्क्रैच होता है कि नहीं नहीं गिलास है कैसे होगा इसमें नहीं होगा प्रेम रतन धन पाए